हेलो अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सब लोग? उम्मीद है सब लोग ठीक ठाक होंगे। जनाब, मानसून का सीज़न है और बच्चों को पेपर बोट बनाकर नहीं दी आप लोगों ने। जल्दी से इस तरीके को देखें और पेपर बोर्ड बनाकर बच्चों को दें ताकि वो लोग एंजॉय कर सकें बारिशों के वेदर को। आपने इसकी फोल्डिंग पे ध्यान देना है। जिस तरीके से ये फोल्ड हो रही है ना, सेम इसी तरीके से सबसे ज़्यादा तो ना प्रेस, जितना ज़्यादा तरीके अच्छे तरीके से आप लोग प्रेस करेंगे ना, उतनी ही प्यारी बोर्ड बन के तैयार होगी। ये देखें, ऐसे ही आप लोगों ने फ़ोल्ड करते जाना है, साथ-साथ इसको प्रेस करते जाना है। ये देखें, ये कितनी कमाल की इतनी प्यारी बोट बनी थी कि बच्चे क्या बड़े भी खुश हो जाएँगे, उनका भी दिल चाहेगा इसे चलाने के लिए। ये देखें जी, ये देखें, ये बिल्कुल बोट हमारी जो है ना वो तैयार हो चुकी है। इसको बस हम लोगों ने अब यहाँ से जो है ना ओपन करना है। ये देखें ऐसे, कितनी खूबसूरत लग रही है और इतनी प्यारी लग रही है ना ये बोट, जस्ट लुकिंग लाइक अ वाओ। छोटे-छोटे बच्चों को ये बोट बनाकर दें, वो पानी में चलाएँगे और इतना खुश होंगे ना। ये देखें कितनी प्यारी है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।